तो जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं हमारे चैनल को जो ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਤੇ ਕੁਝ ਵਜ੍ਹਾ ਸੀ ਜਿੰਨੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਾ ਸਾਡੀ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਆ ਰਹੀ। ਤੇ ਅੱਜ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਮੰਡੂਆ ਦੇ ਚੇਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੇ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਵੀਡੀਓ ਵਗੈਰਾ ਬਣਾ ਕੇ ਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਦੀ ਗਰਾਰੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਸਪਰਿੰਗ ਰੱਖ, ਕਦੀ ਅੱਗੇ ਰੱਖ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਸਭ ਫੇਕ ਵੀਡੀਓ ਨੇ। क्योंकि अगर जो पीछे स्प्रिंग रखांगे तो इंजन का पल्ला खराब कर देगा, क्योंकि उन्हें गरारी के नाल फिर चलना है। तो लिहाजा असी दसने तुहानू कहना बेहतरीन। हाँ, जो टूर वगैरह तो जाते हैं स्पैशल उन्होंने वास्ते पहले तो गेयर लीवर खोल लेना चांद भाई। चांद भाई फुटरस अक्सर ना टेढ़े हो जाते हैं, क्योंकि छोटे स्टैंड से जो बाइक लाओगे ना तां आ जाएगा ऑटोमैटिकली, इनू फिर थले करना पैदा। फिर मैगनेट का टापा खोल लो। इनू 4 पेच होंगे जे, 2 उत्ते 2 थले। हिस्सा खोल लो। चैन कवर के नाल जरा चैन की आवाज़ आती ना तुहाडी लगन की, वो चांद भाई आ गरारी की वजह। ए देखते पे प्ले, ए प्ले नहीं होनी चाहिए। ए प्ले नहीं होनी चाहिए, तुहानू दसने किवें ठीक होएगी। ए देखते पे चांद भाई, ए प्ले होएगी, तुहाडा चैन जल्दी लूज भी होएगा, चैन गरारी सैट भी खराब होएगा, तो आवाज़ भी आती रहेगी चैन कवर के विचों। ए प्ले हल्की फुल्की चल जाती होंगी, ए नहीं होनी चाहिए। इत्थे लाक लगा हुंदा। चांद भाई रिंग ले लेना तुसीं पिस्टन का, एंड थले रख देना इधर, ठीक है। लाक दोबारा वापस ला देना। एक और दोस्तों को बड़ी अच्छी टिप देन लगा, तुसी ए जेह्ड़े बोल्ड है ना, बोल्ड के उत्ते ग्रीस लाजमी ला लिया करो यार।